नमस्कार, मैं हेमंत तोसावर बताना चाहूँगा हरिद्वार से। कहाँ से हैं आप? सर मैं उत्तराखंड से। उत्तराखंड। कहाँ जाना था आपको? चमोली गढ़वाल जाना था। चमोली गढ़वाल जाना था। क्या प्रॉब्लम आ रही है? सर 3 दिन हो गए सर, मैं यहाँ पे अभी मैं 3 दिन जब भी आता हूँ बोलते हैं सर कि अभी गाड़ी नहीं मिल रही या कुछ मिल रहा। मैं फिर कल भी आया था, कल शाम को भी आया था, तो हमेशा ऐसे ही बोले फिर नहीं मैं मिली। तो इन्होंने क्या जवाब दिया? बोला गाड़ी यहाँ से कब नहीं, मिलेगी? गाड़ी अभी नहीं जा रही सर। आप आए कहाँ से थे? मैं नागपुर से आया था। नागपुर से आए। नागपुर से यहाँ कब आए? नागपुर से मैं फिर 3 दिन में सोनीपत में रहा, 3 दिन फिर यहाँ आया हूँ। 3 दिन सोनीपत रहे। जी सोनीपत में नागपुर से आपको छोड़ दिया गया, फिर हाँ नागपुर से सोनीपत से आपको यहाँ की गाड़ी मिल गई। जी जी, वो फिर मैं ट्रक से आया। ट्रक से आए। पैसा लगा आपका? पैसा नहीं लगा सर। खाना पीना? खाना पीना सब रास्ते में मिलता मिलता गया। खाने पीने की कोई प्रॉब्लम आई? जैसे नहीं सर। भूखमरी से मर रहे हैं लोग बता रहे हैं, तो ऐसा कुछ हुआ? नहीं ऐसा कुछ नहीं। सबको खाना मिल रहा था? हाँ जी हाँ। सबको खाना मिल रहा था। अच्छा, और क्या खाली आपको समस्या खाली बसों की आई? हाँ जी, बसों की समस्या। पैदल भी चले आप? पैदल भी चले कितना? करीबन 30 से 40 किलोमीटर। 30-40 किलोमीटर पैदल चले। अच्छा, और कई अधिकारियों से बात हुई आपकी? सर बात तो हुई है, लेकिन उन्होंने बोला अभी नंबर नहीं आया। सोनीपत में 3 दिन रहा था, वहाँ भी उन लोगों ने बोला कि रजिस्ट्रेशन हो गया आपका, तो गाड़ी आएगी, तो आए नहीं 3-4 दिन। मैंने बोला यहाँ क्या रहना देता, फिर मैं वहाँ से ट्रक पकड़ के आ गई। अच्छा, ट्रक पकड़ के यहाँ आ गए। कोई दिक्कत आई ट्रक में? ना दिक्कत ट्रक वाले को कुछ देना पड़ा? नहीं सर। फ्री में लेके आया ट्रक वाला, मतलब सेवा कर रहा है ट्रक वाला भी आपकी। ठीक है। वो कहाँ जाओगे? गढ़वाल। गढ़वाल कहाँ हुआ? ये चमोली। गढ़वाल। चमोली के पास हुआ। कितने लोग हैं? सर अभी तो मैं अकेला हूँ। अकेले हो। और कुछ बोलना चाहोगे प्रशासन को? नहीं सर, अभी तो क्वारंटाइन में रहना पड़ेगा 14 दिन, तो रह पाओगे? हाँ जी हाँ, रह रह पाओगे। अच्छा अच्छा, तो मतलब पालन करने के लिए रेडी हो? अगर सरकारी क्वारंटाइन में रहना पड़ा तो सर रह जाएंगे, कोई बात नहीं। जब सब रह रहे तो हम भी रह जाएंगे। तो आप करते क्या थे? कोई काम करते थे क्या नागपुर में? नागपुर में हमारी कंपनी है। अच्छा, कंपनी है। क्या चीज़ की? ये डायरेक्ट सेल की कंपनी। हाँ, कंपनी है सर, ये प्रोडक्ट वगैरह सेल करते हैं। प्रोडक्ट करते हैं। तो नागपुर में फुटपाथ पर सोते थे कि घर में सोते थे? नहीं सर, हमारा रूम था वहाँ। रूम था क्या? फिर वो रूम क्यों छोड़ना पड़ा आपको? रूम छोड़ा नहीं है सर, हमारा नंबर आ गए तो फिर आ गए हम। अच्छा, नंबर आ गए इसलिए आ गए। घर जाना था इसलिए आप आ गए। रूम आपने छोड़ा नहीं था? कोई आपको दिक्कत किया रूम वाला? नहीं नहीं किया गया, वहाँ भी हमको खाना पीना मिलता था? कोई पैसा नहीं लेता था ना? नहीं रूम का चार्जेज? रूम का चार्जेस भी तो दिया था सर। किया है। मांग रहा, ज़बरदस्ती मांगा? अगर नहीं देना हो, नहीं होना आपके पास पैसा, तो वो ज़बरदस्ती लेते हैं? नहीं सर, बोले 1 महीने छोड़ दिया था, 2 महीने का हमने एक साथ दे दिया था सारे पैसे। अच्छा, 1 महीने का आपको छोड़ दिया गया था, मतलब 1 महीने का आपको रूम का भाड़ा नहीं देना पड़ा? नहीं सर, फिर वो दूसरे महीने में दे दिया था सारे पैसे। कितना रुपया था भाड़ा? 7,000 रुपये। अच्छा अच्छा अच्छा, 7,000। 1 महीने का छोड़ दिया था उन्होंने। देख सकते हैं, मैं हेमंत तोसावर आपको रूबरू कराता हुआ। और यहाँ पर काफ़ी लोग खड़े हैं और अभी गाड़ियाँ यहाँ आई नहीं हैं। अंदर का दृश्य भी आपको यहीं से दिखा देता हूँ मैं। और इन्होंने कहा है कि इंतज़ार करिए, सब अधिकारी लोग आएंगे तो बताएंगे। काफ़ी लोग यहाँ पर खड़े हैं। कहाँ से आए भैया? हाँ, अभी आ रहे हैं कि पहले आए हुए थे? आज अभी आए हैं। देख सकते हैं, अभी आए हैं। महिलाएं भी आई हुई है।